धरणीनगर पंचायत निवडणुकीत महत्वाचे राजकीय घडामोड अपक्ष उमेदवार कमलसिंग बैस ठाकूर यांनी भाजप उमेदवार सुनील श्यामलालजी चौथमल यांना बिनशर्त पाठिंबा जाहीर केला आहे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पालकमंत्री चंद्रशेखर बावनकुळे माजी खासदार नवनीत राणा आणि आमदार रवी राणा यांच्या आश्वासनानंतर विश्वास दाखवत हा निर्णय घेण्यात आला असल्याची माहिती समोर आली आहे सोमवारी धाणी पंचायत निवडणुकीत नाट्यमय घडामोड झाली अध्यक्षपदाचे अपक्ष उमेदवार कमलसिंग बैस ठाकूर यांनी महत्वाचा निर्णय घेत भाजप उमेदवार सुनील श्यामलालजी चौथमाल यांना अधिकृतपणे आपला पाठिंबा जाहीर केला धाणी शहराच्या सर्वांगीण विकासासाठी राज्याच्या शीर्ष नेतृत्वातून आश्वासने मिळाल्यानंतर हा निर्णय घेण्यात आला असल्याची माहिती कमलसिंग बैस ठाकूर यांनी दिली जिले की माजी खासदार नवनीत जी, जी राणा और माननीय हमारे राज्य के मुख्यमंत्री देवेंद्र जी फडणवीस इनके शब्दों को मान रखते हुए मैं कमल सिंह गोबंद सिंह बैस मेरा समर्थन रवि जी राणा को देता हूँ और सुनील काका जी को देता हूँ जो भाजपा के उम्मीदवार है नगर अध्यक्ष पद के धारनी शहर के लिए और उनसे अपेक्षा करता हूँ कि वो धारनी शहर में चुनकर आए और शहर को अच्छी दिशा दे शहर को अच्छा नाम दे और जनता को साथ दे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनपुड़े माजी खासदार नवनीत राणा आणि आमदार रवी राणा यांच्या सांगण्याचा मान राखत त्यांनी बिनशर्त पाठिंबा देण्याची घोषणा केली या पाठिंब्यामुळे धारणी नगरपंचायत निवडणुकीत भाजपच्या विजयाची शक्यता अधिक बळकट झाल्याचे राजकीय वर्तुळात चर्चेले जात आहे धारणी भैया ठाकुर जो पाना चिन्ह पे खडे नवनीत राणा जो भाजप की नेता आहे और राज्य के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस साहब इन दोनों से भी बात कर दिया करा दिया कि धारणी नगर पंचायत के विकास के लिए कमल भैया ठाकुर ने एक ही बात की धारणी नगर पंचायत का विकास हो रहा है और उसमें लिए सुनील जी चौतमल ये जो हमारे नगर अध्यक्ष के भाजप के कैंडिडेट है भाजप के उम्मीदवार है उनको एक तरफा कमल भैया ठाकुर ने यहाँ पे उनको पाठिंबा दिया है इसलिए उनका धन्यवाद दूंगा और सिर्फ धरने के विकास के लिए उन्होंने पाठिंबा दिया नवनीत राणा के शब्द का मान रखा मेरे शब्द का मान रखा राज्य के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस साहब का मान रखा और धरने के विकास के लिए कमल भैया ने जो त्याग किया है वो धरने के जनता उनको हमेशा आभार व्यक्त कर रही है कि धरने विकास के लिए उन्होंने आगे आके कमल भैया ठाकुर ने ये पाटिंबा दिया और सुनील भाऊ चौत्मल ये कमल भाजप के कैंडिडेट है भाजपा का ही यहाँ पे सत्ता आना चाहिए भाजपा की सत्ता आई तो उस मुख्यमंत्री यहाँ पे फंड देंगे यहाँ का विकास होगा और यहाँ की जनता को न्याय मिलेगा इसलिए कमल भैया ठाकुर का मैं अभिनंदन करूंगा धन्यवाद मानूंगा धारनी नगर पंचायत की जनता की तरफ से भी भाजपा पार्टी की तरफ से भी और युवा स्वयं पार्टी की तरफ से भी कमल भैया ठाकुर का मैं धन्यवाद दूंगा निर्णय काय परिणाम होना है धारणी का विकास कैसे होना चाहिए जब उन्हें लगा कि हम लोग साथ में रह के काम करेंगे तो धारणी नगर अध्यक्ष सुनके आएगा दो एक कमल भाई और कमल का निशान अगर ये दो एक होते तो एक और एक अभी हमारे राजेश भाई ने बोला एक और एक ग्यारह हो गए ये विक्ट्री का सिंबल हो गया दो कमल एक जगह हो गए और एक और एक ग्यारह भी हो गए ये एक प्लस पॉइंट है हमारे धारणी के लिए एक अच्छा संकेत है और हम सभी लोग यहाँ पे उपस्थित हम धारणी का विकास किस तरह होगा इसी के लिए प्रयासरत रहेंगे जय हिंद जय जै भारत